हाय हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं सोनिका सिंह, आप सभी लोगों का मेरे चैनल में स्वागत है। आज हम बात करेंगे खांसी के बारे में। खांसी ज़्यादातर मौसम चेंज होने पर हो जाती है। खांसी ज़्यादातर बूढ़े को, बच्चों को, सभी को हो जाती है। जैसे कि ठंडा गर्म खाने से हो जाती है, या अधिक मिर्च मसाले खाने से हो जाती है, या बाहर का खाना लेकर उससे भी खांसी हो जाती है। हम कभी कभी इतनी तेज खांसी हो जाती है, हम खांसते खांसते परेशान हो जाते हैं, फिर उल्टियाँ भी लग जाती है, या हमारे सीने में दर्द हो जाता है। तो मैं कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे लेके आई हूँ जो आप लोगों को सभी को बहुत पसंद है और जिनसे आपको काफी आराम मिलेगा। पान के पत्ते के रस में शहद को मिलाकर दिन में 2-3 बार चाटने से आपको काफी आराम मिलेगा। 5 ग्राम मधु में लहसुन के रस की 2-3 बूंद मिलाकर बच्चों को चटाने से खांसी में काफी आराम मिलता है। काली मिर्च, सौंठ दोनों को बराबर मात्रा में कूट पीसकर उसका चूरन बनाना है। उस चूरन को शहद में मिलाकर दिन में 2-3 बार चाटने से आपको काफी आराम मिलेगा। अदरक के रस में शहद मिलाकर उसे चाटने से खांसी में काफी आराम मिलता है। तुलसी के पत्तों के साथ सौंठ को पीसकर उसमें प्याज का रस मिलाकर उसे शहद के साथ चटाने से खांसी में बहुत आराम मिलता है। 10 ग्राम बंसलोचन और 50 ग्राम मिश्री को उन्हें पीसकर उसका चूरन बनाना है, और उस चूरन को शहद में मिलाकर चाटने से खांसी में काफ़ी आराम मिलता है। दोस्तों, ये थे कुछ घरेलू नुस्खे जिससे आपको खांसी में आराम मिलेगा। अगर खांसी में ज़्यादा प्रॉब्लम हो तो आप अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें।